Good afternoon, everyone. This is Dr. Bhupesh from Dr. BKM Institutes. Once again, our contact number is 76967342256. Call us right away for the best OET coaching and follow us on the YouTube channel. Subscribe it now for the best OET videos. So today we are going to discuss about the connectors which are being used in OET. So I'm just going to take you directly to the page where we will talk about connectors. So let me do that. Okay. All right. So, yeah. So connectors in OET, that is what we are going to discuss. कनेक्टर्स बेसिकली होते क्या हैं? सबसे पहले तो हमें ये समझना है, हम कनेक्टर्स को ना दो वर्ड से कंफ्यूज करते हैं. आई डोंट नो कि आपको ये आना चाहिए या नहीं, पर फिर भी आपकी सहूलियत के लिए आई शुड टेल यू कनेक्टर क्या होता है. कनेक्टर इज अ वर्ड जो दो लाइनों को कनेक्ट करता है. कहने का मतलब ही इज अ गुड बॉय, फिर मैं फुल स्टॉप लगाऊं, कहूं ही इज अ नाइस बॉय. तो मैं कनेक्टर किस लिए यूज करता हूं? ताकि मेरी राइटिंग का फ्लो बने और मेरे वर्ड्स भी बचें, जैसे ही इज अ गुड एंड नाइस बॉय. इसमें थोड़े अच्छे कनेक्टर भी होते हैं. एंड की जगह मैं यहाँ पे भी लगा सकता हूँ, ही इज गुड एज वेल एज नाइस बॉय. सो व्हाट आई मीन बाय दिस पर्टिकुलर सेंटेंस इज कनेक्टर्स का काम क्या होता है? जहां पे वो फुल स्टॉप को हटा के एक कंप्लीट सेंटेंस बनाते हैं, वो कनेक्टर होते हैं. जैसे ही इज गुड, ऑन सर्टेन ओकेजन्स ही इज बैड, on certain occasions he is bad, or on capital. This is a positive sentence, this is a negative sentence. So ऐसे के बीच में कनेक्टर एंड की जगह बट आता है. So he is good but on certain occasions he is bad. So this is the connector but. तो फुल स्टॉप को उसमें और बट की जगह अच्छा कनेक्टर क्या होता है? However. अब हम इसको ओईटी में अप्लाई करते हैं. ओईटी में क्या होता है? मान लो कि पेशेंट को फीवर है, नोजिया है, वोमिटिंग है, सिम्टम्स है या मसल एक है. सो हम ओईटी का जो फर्स्ट कनेक्टर, जो सबसे सिंपल कनेक्टर है, सो हम यूज करते हैं एंड. द पेशेंट इज हैविंग फीवर, नोजिया एंड वोमिटिंग. ये कनेक्टर ही तो है. दूसरी चीज, इसके साथ साथ अगर इसके साथ साथ दो सिम्टम्स हो रहे हैं तो मैं यहाँ पे कह सकता हूँ वोमिटिंग, नोजिया अलोंग विद रीगर्स एंड चिल्स. तो हमारा सबसे अच्छा एंड और बट तो आपको आते ही हैं, लेकिन दिस इज द फर्स्ट गुड कनेक्टर दैट आई वुड लाइक टू टीच यू अलोंग विद. जब आपके सिम्टम्स लगभग 4-5 सिम्टम्स दे रखे हैं तो आप उनको इकट्ठा कर सकते हो. कहने का मतलब हम कैसे कर सकते हैं 4-5 सिम्टम्स को इकट्ठा? द पेशेंट इज हैविंग ए बी एंड सी. ए बी और सी की जगह पे आप सिम्टम्स डाल दो अलोंग विद डी एंड ई. तो आपको इससे याद रहेगा हमेशा. सो इस अलोंग विद से पहले और बाद में कोमा की कोई जरूरत नहीं. सो दिस इज द सिंपलेस्ट कनेक्टर ऑफ ओईटी. अगर नेगेटिव कनेक्टर की, जैसे हम वो कह रहे थे हाउएवर वाला कनेक्टर, तो नेगेटिव ऑफ पॉजिटिव सिचुएशन कि रिक्वायर्ड ट्रीटमेंट वाज गिवन, हाउएवर यानी कि बट हिज कंडीशन डिड नॉट इम्प्रूव. सो दिस इज हाउ वी यूज दिस हाउएवर, कि जब आपको उल्टा करना होता है. सो अभी तक हमने 4 कनेक्टर्स किए हैं. एक सिंपल एंड, फिर किया है बट, और एक किया है अलोंग विद. तो अभी तक सॉरी 3 कनेक्टर. आई होप ये सबको क्लियर हो. मैं अभी आपसे परमिशन भी लूंगा, लेकिन मैंने ये पॉजिटिव नेगेटिव के लिए होता है, तो इसको मैं अलग से लिख देता हूँ कि ये पॉजिटिव नेगेटिव सिचुएशन जब दो, उल्टा भी हो सकता है, नेगेटिव काम किया हो फिर भी पॉजिटिव होता हो. जैसे मैं कहूँ ही इज अ स्मोकर, लेकिन वो एडिक्टिव नहीं है. ही इज अ स्मोकर बट ही इज नॉट एडिक्टेड. तो ये नहीं है कि इसका मतलब यही है कि आप सिर्फ पॉजिटिव पहले लिखोगे और नेगेटिव बाद में. ऐसे भी तो हो सकता है पहले नेगेटिव बात आ गई, ही इज ए स्मोकर हाउएवर ही इज नॉट एडिक्टेड. अगर आप और भी अच्छा बना सकते हो, हाउएवर ही स्मोक्स, हाउएवर ही स्मोक्स ओकेजनली. ऐसे भी तो लिख सकते हैं. कितना अच्छा.
सो ये ओईटी का ही है, सोशल हिस्ट्री में जब आप लिखोगे इज अ स्मोकर हाउएवर ही स्मोक्स ओकेजनली। कुछ कनेक्टर्स होते हैं, जैसे कि अगर मैं कहूं एज अ रिजल्ट, तो एज अ रिजल्ट इज नॉट अ कनेक्टर, बट आप ओईटी में बड़े अच्छे से यूज कर सकते हो। जैसे कि यही वाली सिचुएशन थी जब मैं कह रहा था रिक्वायर्ड ट्रीटमेंट वाज गिवन, सॉरी, रिक्वायर्ड ट्रीटमेंट वाज गिवन एंड एज अ रिजल्ट हिज कंडीशन हैज इम्प्रूव्ड। तो ये छोटा सा एज अ रिजल्ट बहुत अच्छा लगता है। कॉमास का ध्यान रखना जैसे जैसे मैं लगा रहा हूँ। सो ये छोटा सा कनेक्टर अगर आपने ट्रीटमेंट दी है और कंडीशन इंप्रूव हो गया तो कितना अच्छा लगेगा। जैसे रिक्वायर्ड ट्रीटमेंट वाज गिवन, अब रिक्वायर्ड ट्रीटमेंट की जगह मान लो आपने फिजियोथेरेपी दी थी, तो ये वहां पे भी काम आएगा। फिजियोथेरेपी वाज गिवन एंड एज अ रिजल्ट द पेशेंट हैज स्टार्टेड वॉकिंग। तो पेशेंट ने चलना शुरू कर दिया। एज अ रिजल्ट की जगह आप एक अच्छा वर्ड भी लगा सकते हो जिसे बोलते हैं कॉन्जिक्वेंटली। कॉन्जिक्वेंटली मतलब एज अ रिजल्ट। सो दिस इज अनदर गुड वर्ड दैट यू कैन यूज। बट मैं आपको कंफ्यूज नहीं कर रहा, प्लीज लिसन टू इट केयरफुली। कनेक्टर एंड है, कॉन्जिक्वेंटली इज नॉट अ कनेक्टर, क्योंकि इसके अंदर ये पावर नहीं है कि ये फुल स्टॉप को रिप्लेस कर दे। मतलब मैं ऐसा नहीं लिख सकता। कनेक्टर एंड है, अगर एंड नहीं लगाते तो आपको फुल स्टॉप लगाना पड़ेगा, सी को कैपिटल करना पड़ेगा। फिजियोथेरेपी वाज गिवन फुल स्टॉप, कॉन्सिक्वेंटली द पेशेंट हैज स्टार्टेड वॉकिंग, या यहाँ पे लिखूं एज अ रिजल्ट। तभी मैं आपको बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं कर रहा। लेकिन कनेक्टर वो होता है जिसके अंदर पावर है इस फुल स्टॉप को एंड में चेंज करने की और एज को छोटा करने की। ये जो एंड से पहले कोमा है ये तब आता है, एंड से पहले कोमा हमेशा नहीं आता। देखो इस एंड से पहले नहीं आया, इस एंड से इस एंड के बीच में भी नहीं आया। ये कोमा कब आता है, जब आप सब्जेक्ट को चेंज करते हो। जैसे कि रिक्वायर्ड ट्रीटमेंट वाज गिवन, यहाँ पे ये सब्जेक्ट है, हिज कंडीशन हैज इम्प्रूव्ड, नॉट इम्प्रूव्ड या हैज इम्प्रूव्ड, तो ये है हिज कंडीशन हैज इम्प्रूव्ड, सॉरी, एंड एज अ रिजल्ट हिज कंडीशन हैज इम्प्रूव्ड। सो ये जो हिज कंडीशन है ये सब्जेक्ट इस सब्जेक्ट से लग है। रिक्वायर्ड ट्रीटमेंट वाज गिवन अपने आप में एक कंप्लीट लाइन है, हिज कंडीशन हैज इम्प्रूव्ड अपने आप में एक कंप्लीट लाइन है। तो ये जो दो अलग अलग सेंटेंसेस होते हैं उसके एंड से पहले कोमा आता है जिसके सब्जेक्ट अलग होते हैं। जैसे कि इस केस में रिक्वायर्ड ट्रीटमेंट वाज गिवन, यहाँ पे भी तो कोमा आया, हाउएवर हिज कंडीशन डिड नॉट इम्प्रूव। सो दीज आर द मोस्ट कॉमन कनेक्टर्स ऑफ ओईटी। प्लीज ध्यान से सुनना, रिवाइज करते हैं। एज वेल एज ऐसे भी लिख सकते हैं। अब इसे ओईटी में यूज करें तो ही इज स्मोकर एज वेल एज अ ड्रिंकर। ही इज अ स्मोकर एज वेल एज ड्रिंकर। सेकंड हमने यूज किया पॉजिटिव और नेगेटिव। सो ही इज गुड, पॉजिटिव एंड नेगेटिव, सॉरी। Then patient is having fever, nausea and vomiting along with rigors and chills. The patient is having A, B and C along with D and E. इसका एग्जाम्पल मैंने आपको ये दिया, पेशेंट इज हैविंग ए, बी एंड सी। अगर इसकी जगह कोई और सिम्टम्स होते कोई भी, क्या फर्क पड़ता है, कोमाज ऐसे ही रहेंगे। यानी अगर इसकी जगह पे यू नो शेकिंग हैंड्स, पेशेंट इज हैविंग फीवर, नॉर्मली शेक्स हिज हैंड्स एंड वॉमिटिंग, मतलब कुछ भी हो सकता है। मसल एक, चलो टेंडरनेस मसल एक लिख के देख लेते हैं, तो मतलब कुछ भी हो सकता है अगेन। सो दिस इज व्हाट आई वांट टू से, पेशेंट इज हैविंग फीवर, मसल एक्स, वॉमिटिंग एंड वॉमिटिंग अलोंग विद रिगर्स एंड चिल्स। ये तो हुई एक बात। यहाँ तक आई होप सबको सब कुछ क्लियर हो। मैं आपसे फिर भी एक बार गाइडेंस ले लेता हूँ। इफ एवरीबडी इज ओके तो प्लीज मेरे को बताइए आपको यहाँ तक सब कुछ समझ आया है। आई एम जस्ट गोना टेक दिस। अब आप अनम्यूटेड हो सो यू कैन पार्टिसिपेट। प्लीज लेट मी नो किसी को यहाँ तक कोई भी दिक्कत, एनी डाउट। No, sir. No, sir. एवरीबडी इज ऑलराइट, No, sir. सबके लिए क्लियर है। Yes, sir. चलिए सो मैं आपको दोबारा आगे लेके चलता हूँ और आपको वापस म्यूट पे डाल रहा हूँ। So OET की we will discuss different situations, different things, different scenarios.
so that we can make it simple and easy for ourselves. अब चलते हैं नेक्स्ट पेज पे। यहाँ तक तो हमने बात की नॉर्मल कनेक्टर्स की। अब आते हैं जब सेंटेंस बड़े हो जाते हैं। प्रॉब्लम तभी तो आती है जब सेंटेंस बड़े हो जाते हैं। सपोज अब ये सेंटेंस यहाँ पे आया, यहाँ पे सेंटेंस नहीं बड़ा हुआ पर सिम्टम्स बड़े हो गए। ही इज हैविंग मसल वीकनेस, tightness in hands and chest pain along with shaking of hands and forgetting things। अब ये प्रॉब्लम है, चाहे वो फार्मूला वही है ए बी एंड सी अलोंग विद डी एंड डी, पर सिम्टम्स बड़े लग रहे हैं। यहाँ पे ये प्रॉब्लम आती है। तो यहाँ पे क्या करो, पहले लिखो ही इज हैविंग मसल वीकनेस, टाइटनेस इन हैंड एंड चेस्ट पेन, यहाँ पे लगाओ फुल स्टॉप, ए को करो कैपिटल। बस अब ये बात सबसे इंपॉर्टेंट बात, जब आपने फुल स्टॉप लगा के ए कैपिटल कर दिया तो अब यहाँ पे दोबारा से सब्जेक्ट आना पड़ेगा, दिस और दैट का यूज होगा। तो अगर ये प्रेजेंट है तो यूज होगा दिस। मुझे कैसे पता ये प्रेजेंट है, क्योंकि मैंने इस का यूज किया है। अगर यहाँ पे मैं वॉज का यूज करता तो यहाँ पे मैं लिखता अलोंग विद दैट। अगर ये पास चल रहा होता तो मैं लिखता ही वॉज हैविंग शेकिंग ऑफ हैंड्स एंड he was having shaking of hands and forgetfulness। तो मतलब अभी मैं ये कॉन्सेप्ट, ये चीज बाद में सिखाऊंगा आपको फॉरगेटफुलनेस क्यों किया, बट अभी के लिए मैं आपको ये बता सकता हूँ अलोंग विद दैट ही वाज हैविंग। अब क्या हो रहा है, दो बार वॉज हैविंग आ रहा है, तो इसको मैं ऐसा कर सकता हूँ, तो यहाँ पे एक जगह पे इसको हैड कर देता हूँ, ही हैड मसल वीकनेस या ही सफर्ड फ्रॉम। ऐसे भी तो लिख सकता हूँ सिम्टम्स को, ही सफर्ड फ्रॉम। यही तो आसान चीज है ओईटी की। ही सफर्ड फ्रॉम मसल वीकनेस अलोंग विद दैट ही वाज हैविंग। सफर्ड फ्रॉम से मन नहीं भरता तो मैं ऐसा भी लिख सकता हूँ, ही कंप्लेन्ड ऑफ मसल वीकनेस, टाइटनेस इन हैंड एंड चेस्ट पेन अलोंग विद दैट ही वाज हैविंग दिस। सो ये मेरी मर्जी है, इसको हैड लिखूं, कंप्लेन्ड ऑफ लिखूं, सफर्ड फ्रॉम लिखूं, या ऐसे भी लिख सकता हूं पेशेंट प्रेजेंटेड विद कंप्लेंट्स ऑफ मसल वीकनेस एंड टाइटनेस इन द चेस्ट। तो मेरे पास ये चार तरीके हैं लिखने के। सो आप इन्हें अच्छे से समझना, पढ़ना और सीखना। अगर ये प्रेजेंट में है तो क्या करूंगा, ही हैज, इसमें करूंगा ही हैज कंप्लेन्ड ऑफ, इसमें करूंगा ही हैज सफर्ड फ्रॉम, और इसमें करूंगा ही हैज प्रेजेंटेड। प्रेजेंट का मतलब अगर ये टुडे विजिट में आ गया तो ही हैज कंप्लेन्ड ऑफ, ही हैज सफर्ड फ्रॉम, ही हैज प्रेजेंटेड विद कंप्लेंट्स ऑफ मसल वीकनेस दिस, और इस दैट को कर दूंगा दिस। ये प्रेजेंट। ये प्लीज सीख लेना, आज ही सीख लेना, बहुत फायदा होगा। रोज रोज नहीं बताना पड़ेगा, आपको बहुत कॉन्फिडेंस मिलेगा। सो ये बन गया प्रेजेंट। अगेन दोबारा करके दिखाता हूँ, पास्ट करना है तो हैज का हैड, इस हैज को हटा के ये सेकंड फॉर्म हो जाती है पास्ट, इस हैज को हटा के ये भी सेकंड फॉर्म हो जाती है पास्ट, इस हैज को हटा के ये भी सेकंड फॉर्म हो जाती है पास्ट। जब मेरे को प्रेजेंट करना है तो इसको करूंगा हैज कंप्लेन्ड ऑफ प्रेजेंट परफेक्ट, टुडे ही हैज सफर्ड फ्रॉम, टुडे ही हैज प्रेजेंटेड विद प्रेजेंट परफेक्ट, हैज हैव थर्ड फॉर्म, तो ये थर्ड फॉर्म के साथ आ जाता है। सो ये रहा। बस इतना सा फर्क होता है प्रेजेंट और पास्ट की विजिट में। फिर यहाँ पे आ गया अलोंग विद दिस, ये प्रेजेंट ही है, ही इज हैविंग। अगर पास्ट करना होता तो अलोंग विद दैट ही वॉज हैविंग। जो मेन बात इसमें सिखाई है कि ए बी एंड सी अलोंग विद डी एंड ई ये सेम है, ए बी एंड सी, बस ये सिम्टम्स बड़े बड़े थे। तो अगर मैं इकट्ठे कर रहा था तो अजीब लग रहे थे, फिर मुझे फुल स्टॉप लगाना पड़ा। लेकिन जब मैंने फुल स्टॉप लगा दिया तो अलोंग विद दैट सब्जेक्ट दोबारा ही वाज हैविंग, ये दोबारा आएगा, पक्का आएगा, करना पड़ेगा। सो यानी वन ऑफ द इंपॉर्टेंट कनेक्टर्स इज अलोंग विद दैट। टेकिंग इट फॉरवर्ड एज अ रिजल्ट मैंने आपको सिखा दिया है कि जब भी अगर मैंने कोई ट्रीटमेंट दिया उसके बाद कंडीशन इंप्रूव हो रही है, पैरासीटामोल दिया उसके बाद पेन रिलीव हो रहा है, जैसे कि पैरासीटामोल वाज गिवन एंड एज अ रिजल्ट या कॉन्सिक्वेंटली
कॉन्सिक्वेंटली की स्पेलिंग ठीक लिखता हूँ क्योंकि आपके लिए कईयों के लिए नया होगा. एंड कॉन्सिक्वेंटली हिज पेन गोट रिलीव्ड. उसका पेन रिलीव हो गया. कॉन्सिक्वेंटली हिज पेन गोट रिलीव्ड. सो दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट. आई होप यू ऑल आर गेटिंग माई पॉइंट. अभी पूछूंगा मैं आपसे. तो ये तो हो गए नॉर्मल थिंग्स. चलो मैं आपसे पूछ ही लेता हूँ ताकि हमारी उसमें कोई गड़बड़ ना हो. So I'm just going to take you. Please, any ambiguities, perplexions, doubts, please feel free to ask. कोई डाउट प्लीज. कोई भी डाउट प्लीज. No, sir. और आपको वो आई जाएगी वीडियो. तो आपको बहुत सारा टाइम मिलेगा दोबारा सुनने के लिए, सीखने के लिए. बट अभी के लिए सबको सुनने में कोई ऐसी बात जो अजीब लग रही हो, कुछ पूछना हो. No, sir. Sir, प्लीज मैम. sir, actually today letter given, no, sir, in that करेक्टर से रिलेटेड है he, राधिका मैम आपका क्वेश्चन. no, sir, grammar only, sir. ग्रामर से पूछो प्लीज. Actually, sir, today, for example, he visited in the morning means we have to write that in past tense or present tense only, sir. मैम दैट यू हैव टू लर्न इन योर ओन लैंग्वेज. मीन्स आपको वो अपने हिंदी लैंग्वेज में कन्वर्ट करने के लिए सोचना पड़ेगा. जैसे कि वो सुबह आया था, आप ऐसा कहना चाहते हो. हाँ, sir. तो था बोल रहे हो तो पास्ट में आएगा. टुडे इन द मॉर्निंग द पेशेंट प्रेजेंटेड विद, पास्ट में आएगा. Okay. अगर आप इसको प्रेजेंट में भी लिखते हो तो कोई बुरी बात नहीं है. लेकिन अगर प्रेजेंट में लिखते हो तो सब कुछ प्रेजेंट में रखना पड़ेगा. फिर वो मॉर्निंग का इवनिंग नहीं होना चाहिए. Okay, ठीक. sir. सो टुडे द पेशेंट. इस लाइन को भी आपको कनेक्टर के साथ लिख के दिखाता हूँ. प्रेजेंटेड विद चीफ कंप्लेंट ऑफ पेन. सो ये कनेक्टर, ये भी एक कनेक्टर है. तो अब हम नेक्स्ट कनेक्टर की बात करते हैं. सो ही वाज एडवाइज्ड टू अंडरगो एक्सरे. हिज एक्सरे revealed that he had fracture, so plaster cast was applied. Now he is being discharged. तो अब ये नाउ का मतलब ये है कि काफी टाइम हो गया, हमने ये सारे काम कर लिए. तो इनमें से अगर प्लास्टर कास्ट वाला जो लाइन है, इसको मैं कह सकता हूं. अगर टुडे में लिखता हूं तो क्या होता है. टुडे द पेशेंट हैज प्रेजेंटेड विद, ये थोड़ा, ये सुबह आया था वो, उसको 1-2 घंटे हो गए हैं. तो इसको पास्ट में लिखना बेटर है क्योंकि उसके बाद मैंने एक्सरे भी कहा. ही वाज एडवाइज टू अंडरगो एक्सरे. ठीक है, अंडरगो शुड बी टुगेदर. ही वाज एडवाइज टू अंडरगो एक्सरे. हिज एक्सरे रिवील्ड दैट ही हैड फ्रैक्चर. कनेक्टर. सो तभी कोमा है. सो कनेक्टर से पहले कोमा, कनेक्टर से पहले कोमा हमेशा. हाउएवर से पहले कोमा, बट से पहले कोमा, एंड से पहले कोमा. सो प्लास्टर कास्ट वाज अप्लाइड. ये मैं प्रेजेंट में लिखना चाहता हूँ. नाउ ही इज बीइंग डिस्चार्ज. इसको प्रेजेंट में भी ले सकता हूँ. प्रेजेंट में करने का तरीका हैज बीन. पैसिव वॉइस में हैज का हैज बीन बन जाता है. सो प्लास्टर कास्ट हैज बीन अप्लाइड. नाउ ही इज बीइंग डिस्चार्ज. बट जब मैं यहाँ नाउ लिख रहा हूँ तो ये मैंने स्पेसिफिकली इसको प्रेजेंट करने के लिए लिखा है. तो ये पास्ट ही अच्छा लगेगा. मीन्स व्हाट आई वांट टू से कि पास्ट लिख रहे हो, ये कहानी के हिसाब से अपने आप आपको पता लग जाएगा. समझो कि एक्सरे की रिपोर्ट 3 घंटे बाद आई, तो मैं ऐसे भी कर सकता हूँ. हिज एक्सरे हैज रिवील्ड दैट ही हैज फ्रैक्चर. ये प्रेजेंट में कर दिया. एंड प्लास्टर कास्ट हैज बीन. मतलब ये मैं अपनी हिंदी और पंजाबी में या सिचुएशन को देख के ही बता सकता हूँ क्या ठीक है क्या गलत. पर ये ग्रामर से रिलेटेड क्वेश्चन है तो इसको हम बाद में करेंगे. लेकिन अभी के लिए जो मैं कनेक्टर बताना चाहता था कि सिचुएशन में, ओईटी की सिचुएशन में सो कनेक्टर कैसे आता है. तो सो कनेक्टर आता है जब आप कहते हो कि इसलिए, देयरफॉर. सो की जगह आप देयरफॉर भी यूज कर सकते हो. तो ओईटी क्या कहता है प्रैक्टिकली.
प्रैक्टिकली ओईटी ये कहता है कि सो का यूज तब करो जब कोमा आ रहा है, जब कोई छोटी मोटी लाइन है, जैसे कि यही वाली जगह कि मान लो पेन पेन, इस लाइन को अगर देखो सो में यूज करना है तो द पेशेंट हैड पेन इसलिए सो, या फिर देयरफॉर पैरासीटामोल वाज गिवन एंड एज अ रिजल्ट, ऐसे एक अच्छे सेंटेंस तैयार होते हैं ओईटी के, हिज कंडीशन हैज इंप्रूव्ड। So these are the connectors that you should use in OET. खासकर जब आप फुल स्टॉप लगा रहे हो, अगर यहाँ पे बाय चांस आप फुल स्टॉप लगा रहे हो तो OET कहता है डोंट यूज सो, तब तो देयरफॉर का यूज करो, यूज इट एज अ कंपाउंड और अ कॉम्प्लेक्स कनेक्टर। देन वो कहते हैं फुल स्टॉप के बाद सो का यूज मत करो, कोशिश ये करो, ऐसे मत करो, दिस इज रॉन्ग, तो वो कहते हैं देयरफॉर का यूज ही करो। लेकिन कभी कभार अगर मजबूरी है आप करते हो तो प्लीज डोंट वरी। ऐसे ही ओईटी कहता है बट का यूज कभी फुल स्टॉप के बाद मत करो, हाउएवर का कर लो, ऐसे आप कर सकते हो। लेकिन अगर आप ऐसे बट यूज कर रहे हो तो ओईटी कहता है दिस इज नॉट अ नाइस थिंग। इससे अच्छा जब फुल स्टॉप लगा रहे हो तो हाउएवर ही करो, अगर फुल स्टॉप नहीं लगा रहे तो आप बट का यूज कर लो, कोई बात नहीं, तो ओईटी कहता है ऐसे कर लो, कोई चक्कर नहीं, दैट इज फाइन। सो बस ये ध्यान रखना है कि बट और एंड को कोशिश करना है कोमा के साथ रखना है, नहीं तो फिर फुल स्टॉप लगाई और लिखना है हाउएवर, ठीक है, ऐसी देयरफॉर को, दैट इज द पॉइंट। इसके अलावा ओईटी में कौन से कनेक्टर्स यूज नहीं करते, कौन से कनेक्टर्स यूज नहीं करते? मोर ओवर, नेवर, फर्दर मोर, नेवर, ये दो कनेक्टर्स कभी यूज नहीं करने। इंपॉर्टेंट चीज, कभी कभार, कभी कभार, वैसे तो अगेन दीज आर द ओनली कनेक्टर्स यू शुड यूज। हाँ, बिसाइड्स को भी कम यूज करने के लिए कहता है ओईटी, लेकिन बिसाइड की जगह आप अपार्ट फ्रॉम दैट यूज कर सकते हो, बिसाइड्स भी यूज कर सकते हो। जैसे अगर आप सोशल हिस्ट्री में लिख रहे हो ही इज अ स्मोकर एंड ड्रिंकर, अगर अब आपको मेडिकल हिस्ट्री के बारे में लिखना है तो सिंपल लिखो। ओईटी कहता है बार बार कनेक्टर्स जबरदस्ती मत लिखो कि अपार्ट फ्रॉम दैट या बिसाइड्स, ये जरूरी नहीं है। अगर मान लो आप सोशल हिस्ट्री लिख रहे थे, फिर आप इसको ही इज अ स्मोकर एंड ड्रिंकर, अब आपको मेडिकल हिस्ट्री लिखनी है तो सिंपल लिखो हिज मेडिकल हिस्ट्री reveals that he had fracture in 1992 along with, ठीक है, 1992 he was diagnosed with diabetes in 2010। अब देखो जरूरी नहीं है यहाँ पे कुछ डालना ही है कि आपको जरूरी लिखना है along with that, यहाँ पे along with that जच ही नहीं रहा, क्योंकि उसके साथ साथ थोड़ी हुआ, फ्रैक्चर 1992 में हुआ और ये डायबिटीज 2010 में हुई, तो इसमें कनेक्टर की जरूरत ही नहीं है, ये along with that उतना अच्छा लग ही नहीं रहा। सिंपल लिखो ही इज अ स्मोकर एंड ड्रिंकर, हिज मेडिकल हिस्ट्री रिवील्स दैट ही हैड फ्रैक्चर इन 1992, यहाँ पे जरूरी नहीं है कनेक्टर यूज करना। ही वाज डायग्नोज्ड विद डायबिटीज, तो हम इंफॉर्मेशन दे रहे हैं, ही वाज डायग्नोज्ड विद डायबिटीज इन 2010, तो यहाँ पे कोई कनेक्टर अच्छा लगेगा ही नहीं बीच में, तो मत लिखो, वरना ऐसे को ही हैड फ्रैक्चर इन टू, एक ही चीज आ सकती है एंड ही इज अ नोन केस ऑफ डायबिटीज। अगर आप नोन केस ऑफ डायबिटीज लिखते हो तो ईयर लिखना अच्छा ही नहीं लगेगा, तो ये छोटी सी बातें ध्यान रखनी। सो रिवील्स दैट ही हैड फ्रैक्चर इन 1992 कॉमा, देखो ही दोबारा यूज किया है एंड हिज, और देखो सब्जेक्ट चेंज हुआ है, हिज मेडिकल हिस्ट्री रिवील्स, यहाँ पे मेडिकल हिस्ट्री सब्जेक्ट है और यहाँ पे ही सब्जेक्ट है, तो इस एंड से पहले कॉमा। So these are the major things about OET and its connector. So please go through this video 5-10 times। एक दो कनेक्टर शायद मिस किए होंगे पर वो नॉर्मल कनेक्टर्स हैं, नेचुरल कनेक्टर्स हैं, तो यू डोंट हैव टू वरी, बट दीज आर द मेजर कनेक्टर्स। नेवर यूज फर्दर मोर और मोर ओवर।
This is Dr. Bhupesh from Dr. BKM Institutes. Our contact number is 76967342256. Subscribe the channel right away for the best OET videos. For any information that you need, please leave comment in the comment box. Thank you.